गाइस ये देखो, ये कबूतर इन घोड़ों की पूंछ से बाल निकाल रहा है। पता नहीं इसको क्या प्रॉब्लम है, ये निकाल क्यों रहा है। पर ये देखो, अब ये घोड़े की पूंछ में बैठ गया। ये देखो कितने सारे बाल निकाल रहा है ये कबूतर कहीं का। वो सारी कबूतर नहीं, कौवा है, ये कौवा है ये। हाँ, इसके कितने सारे बाल है इसके मुंह में। ये निकाल क्यों रहा है पर, इसे मजा क्या आ रहा है। हट, बहुत गंदा कौवा है यार ये तो।